हाय गाइस दोस्तों, कई बार हमारी कुछ गलतियों की वजह से हमारे मोबाइल का जो स्क्रीन है वो टूट जाता है, उसमें कुछ क्रैक आ जाता है जिसकी वजह से मोबाइल का स्क्रीन काम करना बंद कर देता है या फिर टच काम करना बंद कर देता है। तो ऐसे में हमें मोबाइल की स्क्रीन को बदलना होता है, तो उसके लिए हम किसी मोबाइल के यानी मोबाइल रिपेयर शॉप की दुकान पर जाते हैं और वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च हो जाता है। वो दुकानदार आपसे कहता है कि सीधा इसका डिस्प्ले चेंज होगा और उसके लिए काफ़ी ज़्यादा पैसे लग जाते हैं। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि आप घर पर ही अपने क्रैक स्क्रीन को ठीक कर सकते हैं, तो क्या ये पॉसिबल है? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ये पॉसिबल है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप घर पे ही अपने क्रैक स्क्रीन को आसानी से ठीक कर सकते हैं। तो चलिए ये जान लेते हैं ये सब आप कैसे कर सकते हैं। तो अभी आप फिलहाल देख सकते हैं मोबाइल की जो स्क्रीन है वो क्रैक है। अब मैं आपको उसको ठीक करके दिखाऊंगा। तो उसके लिए बस आपको क्या करना है, एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है जिसका नाम है क्रैक स्क्रीन। तो जैसे ही आप इसे इंस्टॉल करेंगे तो आपका जो मोबाइल है वो ठीक हो जाएगा, जो भी क्रैक स्क्रीन है वो एकदम सही हो जाएगा। बनाया अप्रैल फूल बनाया अप्रैल फूल बनाया।